Hello students, how are you all? I hope you all are fine. Let's start our new chapter, chapter number 10, the story of Sniffles and Punch. Before you read, this is a story about Sniffles, a crocodile who did not like being a crocodile, and his friend Punch, a brave butterfly. Sniffles was timid and always cried. But when danger came, he and Punch worked together to save the crocodiles and butterflies from hunters. The story teaches courage, friendship and importance of protecting animals. देखिए बच्चों, हम स्टोरी पढ़ रहे हैं स्नीफल्स के बारे में। एक क्रोकोडाइल जो कि बिल्कुल भी अपने आप को ये एक क्रोकोडाइल नहीं मानता था, जो कि एक क्रोकोडाइल की तरह नहीं था। उसका फ्रेंड पंच एक ब्रेव बटरफ्लाई स्निफल जो है टिम्ड थे और हमेशा रोते रहते थे। बट जब भी डेंजर आता था तो वो और पंच एक साथ मिलकर के क्रोकोडाइल्स और बटरफ्लाईज को हंटर्स से बचाते थे। ये स्टोरी है करेज, फ्रेंडशिप और इम्पोर्टेंस ऑफ प्रोटेक्टिंग एनिमल्स को प्रोटेक्ट करने की जो इम्पोर्टेंस है उसके बारे में ये स्टोरी है। Get Set Go, can a crocodile that is not brave save his friend and become a hero? Read the story and find out. आइए हम स्टोरी पढ़ते हैं क्रोकोडाइल की कि क्या वो जो कि ब्रेव नहीं था बट वो अपने फ्रेंड्स को सेव करता है और एक हीरो बन जाता है। In the swamp on the far side of the forest lived Sniffles the crocodile. Sniffles was always shedding big crocodile tears or going sniff, sniff. Even his mom was quite tired of him and would say, एक क्रोकोडाइल था जिसका नाम था स्निफल, वो कि फॉरेस्ट के अंदर एक स्वैम्प में रहता था। स्वैम्प मीन्स वो मड एरिया होता है जहाँ पर क्रोकोडाइल रहते हैं। उनके वहाँ उसके साइड पर रहते थे। स्निफल उसका नेम था। एंड स्निफल जो है हमेशा जो है बड़े बड़े क्रोकोडाइलियर मीन्स मगरमच्छ के जैसे आंसू बहाता रहता था, स्निफिंग करता था। जब देखो वो स्निफिंग करता रहता था। और यहाँ तक कि उसकी मदर जो है उसकी साउंड से, इन हरकतों से थक जाती थी और कहती हैं कि स्टॉप स्निवलिंग एंड क्राइंग मीन्स रोना और स्निवल करना बंद करो। स्टार्ट बिहेविंग लाइक अ क्रोकोडाइल, गो हंट फॉर योर फूड। अब वो कहती हैं कि तुम मगरमच्छ की तरह बिहेव करना स्टार्ट करो, जाओ अपने लिए खाना जाके अपने लिए खुद से शिकार करो खाने के लिए। Sniffles would burst into tears at the thought of eating other animals, so mom and dad had to feed Sniffles every day. Sniffle जो है जोर जोर से रोने लग जाता था दूसरे एनिमल्स को खाने के बारे में सोच करके। इसलिए उसके जो मम्मा और पापा थे वो हमेशा स्निफल को फीड कराते थे हर दिन, मीन्स वो खाना लेकर के आते थे। Sniffle did not want to be a crocodile. I'm so ugly, he thought, bursting into tears. He did not even live like crocodiles did. Sniffle जो है क्रोकोडाइल नहीं बनना चाहता था। वो नहीं चाहता था कि वो एक क्रोकोडाइल हो। मैं बहुत बुरा दिखता हूँ, मैं बहुत बुरा हूँ, वो ऐसा सोचता था और जोर जोर से रोने लगता था। और यहाँ तक कि वो क्रोकोडाइल्स की तरह बिहेव भी नहीं करता था। His friend was Punch, a golden yellow butterfly. Punch wanted to be big and strong, so Punch always had her feeler curled into a fist, saying, "Look at, I will punch you in the mouth." उसकी जो है फ्रेंड थी, वो थी पंच, एक गोल्डन येलो कलर की बटरफ्लाई थी और वो हमेशा बड़ी और स्ट्रांग बनना चाहती थी। इसलिए वो क्या करती थी, अपने फीलर्स को जो फीलर है उनको कर्ल कर देती थी एक फिस्ट के अंदर और कहती थी, देखो मैं तुम्हें आई विल पंच यू, कि मैं तुम्हें पंच करूंगी मीन्स मुक्का मारूंगी, इन द माउथ, तुम्हारे मुंह पे मैं मारूंगी। एंड दे मेड अ वेरी फनी पेयर, Sniffles swimming with Punch perched on his head. The other crocodiles would laugh and make fun of them. That did not bother Sniffles. He continued crying
sniffling and being friend with पंच। दोनों के मिलकर के एक बहुत ही फनी पेयर बना हुआ था, मीन्स एक मजाक वाली या फिर मजेदार एक दोनों की जोड़ी बनी हुई थी। स्निफल स्विमिंग करता था और पंच जो है उसके हेड पर बैठ जाता था। और जो बाकी के क्रोकोडाइल्स थे उन्हें वो स्निफल को देख करके हंसते थे और उसका मजाक उड़ाते थे। बट दोनों को जो है, जो स्निफल है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था, वो कंटिन्यूसली रोता रहता था, स्निफलिंग करता रहता था और हमेशा पंच का फ्रेंड बना रहता था। और मीन्स पंच के साथ उसने अपनी फ्रेंडशिप बना रखी थी। वन सनी आफ्टरनून पंच सेटल्ड herself near Sniffle's ear and told him, I have seen two men come this way with guns. They want to kill crocodiles for their skins. अब एक दोपहर, एक अच्छी धूप का टाइम था, दोपहर का समय था, तो पंच जो है स्निफल के कान के पास जाकर के कहती है कि मैंने दो आदमियों को इस तरफ आते हुए देखा है, उनके पास गन थी और वो जो क्रोकोडाइल्स को मारना चाहते हैं उनके स्किन के लिए। Don't these men have skins of their own? asked a puzzled Sniffle. अब स्निफल कंफ्यूज हो गया, कंफ्यूज होकर के पूछ रहा है क्या उन आदमियों के पास अपनी स्किन नहीं है। I don't know, Sniffle said Punch. Tell the other crocodiles and hide. अब स्निफल क्या कहती है कि मुझे तो नहीं पता, मैं तो नहीं जानती इस बारे में, और तुम जाओ दूसरे क्रोकोडाइल्स को भी बता दो और चुप जाओ। पंच, they might shoot you. Oh, what will I do? said Sniffle, sobbing. Punch, they might shoot you. स्निफल कहता है सिसकते हुए, रोते हुए कि पंच, वो तुम्हें भी शूट कर सकते हैं, तो मैं क्या करूंगा। People catch butterfly with nest and pin them to a board. My grand aunt told me, said Punch and flew away. पंच ने क्या बताया कि लोग जो है बटरफ्लाईज को नेट्स में कैच करते हैं और उन्हें जो है पिन कर देते हैं बोर्ड में। मेरी ग्रैंड आंट ने मुझे बताया था। ऐसा कह के वो उड़ गई। The other crocodiles heard Sniffles crying and shouting, Man coming to kill us, hide, hurry, hide. At first the crocodiles did not believe Sniffles, but they heard the man's footstep. अब जो बाकी के क्रोकोडाइल्स थे उन्होंने स्निफल को रोते हुए चिल्लाते हुए सुना कि मैन हमारी तरफ आ रहे हैं, हमें मारने के लिए आ रहे हैं, छुप जाओ, जल्दी जल्दी छुप जाओ। सबसे पहले दूसरे क्रोकोडाइल्स ने उसकी बात पर विश्वास नहीं किया, स्निफल की बात पर विश्वास नहीं किया, बट जब उन्होंने मैन के फुटस्टेप की आवाज आते हुए सुना, the crocodiles went deep into the river and felt some rotten logs floating on the water. अब जो है जो क्रोकोडाइल्स ने जैसी बात सुनी तो सबके सब रिवर के अंदर बहुत गहरे डीप में जा करके छुप गए और उन्होंने कुछ रोटन लॉग्स को, मीन्स लकड़ के टुकड़ों को फ्लोट करते हुए पानी पर छोड़ दिया था। द मैन शॉट एट द logs which looked like crocodiles from afar. The men could not see any crocodiles, only hundreds of butterflies that flew into their faces and hair. अब जो है जो मैन थे उन्होंने बिना देखे जो है सबसे पहले उस लॉग्स के ऊपर जो लकड़ी के टुकड़े पड़े थे उनके ऊपर शूट कर दिया और उन्हें लगा कि दूर से वो जो क्रोकोडाइल की तरह दिख रहे थे वो दूर से उनके ऊपर गोलियां चलाना स्टार्ट कर देते हैं। जब लोग जो है रिवर के पास आते हैं उन्हें कोई भी क्रोकोडाइल नहीं दिखता है, सिर्फ हंड्रेड्स ऑफ बटरफ्लाईज जो है उनके आसपास, उनके फेस और हेयर के आसपास उड़ती हुई दिखाई दे रही थी। Shaking their heads and trying to brush off the butterflies, they said, There are no crocodiles here, we will bring nets and catch butterflies. And off they went. All the crocodiles got together and thanked Punch and the other butterflies. अब उनने अपने शेकिंग जो है अपने हेड्स को हिलाते हुए और बोला ट्राइंग टू ब्रश ऑफ द बटरफ्लाईज, अपने हेड्स को हिलाते हुए और बटरफ्लाईज को दूर हटाते हुए अपने हैंड से बोला कि यहाँ पर तो कोई भी क्रोकोडाइल नहीं है, हम नेट लेकर के आते हैं और बटरफ्लाईज को कैच करते हैं। ऐसा कह करके वो चले गए। सारे के सारे क्रोकोडाइल्स इकट्ठे हुए और उन्होंने पंच को थैंक यू किया। पंच के साथ साथ जो अदर बटरफ्लाई थी उनको भी
थैंक यू किया। द नेक्स्ट डे क्रोकोडाइल सॉ मैन विद नेट। स्निफल रिमेंबर्ड पंच टेलिंग हिम about nets. Punch, the nets, come here quick. The men with nets have come. All the crocodiles came to the river bank. The butterflies settled on the heads and backs of the crocodiles. अब जो है नेक्स्ट डे क्रोकोडाइल ने देखा कि आदमी जो है नेट लेकर के आ रहे थे। जो मैन थे वो नेट्स को लेकर के, बहुत सारे नेट लेकर के आ रहे थे। स्निफल को याद आ गया था कि पंच ने बताया था नेट के बारे में। अब पंच, द नेट्स कम हियर क्विक। अब वो क्या कह रहे हैं, क्या कह रहा है क्रोकोडाइल? क्रोकोडाइल कह रहे हैं पंच देखो नेट है, जल्दी से यहाँ आओ। जो मैन है वो नेट लेकर के आ रहे हैं। जो क्रोकोडाइल थे जितने भी, वो रिवर बैंक पर, मीन्स नदी के किनारे पर आ गए थे। बटरफ्लाई सारी की सारी उनके हेड पर आकर के और बैक पर आकर के क्रोकोडाइल्स के बैठ गई थी। A few of crocodiles made a circle around the men as they came closer. They snapped their jaws. Sniffle was in front, gnashing his teeth and whipping his tail around the most menacingly. कुछ क्रोकोडाइल्स ने एक सर्कल बना लिया था उन आदमियों के अराउंड, और जैसे ही वो पास आए थे, अब उन्होंने अपने जो जॉज है, मीन्स बड़े बड़े जबड़े हैं, उनसे उनको पकड़ लिया था। स्निफल सबसे आगे था और उसने जो है अपने दांतों से उनको पकड़ रखा था, जकड़ रखा था, और अपनी टेल से जो है विपिंग कर रहा था बहुत गुस्से में। The men were so bright and so frightened, then they took to their heels and ran right out of the swamp. The other crocodiles were very proud of Sniffles as he had acted like a real crocodile. अब जब उन्होंने अपने अच्छे से उन आदमियों को डरा दिया था सारे क्रोकोडाइल्स ने मिल करके, और स्निफल सबसे आगे था क्योंकि वो बहुत गुस्से में था, क्योंकि वो उसकी फ्रेंड पंच को पकड़ने आए थे। अब जो आदमी आए थे पकड़ने के लिए वो डर गए थे। उन्होंने अपने अपने हील्स, टुक टू देयर हील्स मीन्स वो अपने पैरों के बल बड़ी जल्दी से तेज भाग लिए दूर उस स्वैम्प से, मीन्स उस मड एरिया से बहुत दूर चले गए। और जितने भी क्रोकोडाइल थे उन सबको स्निफल पर प्राउड हो रहा था, क्योंकि उसने बिल्कुल एक रियल क्रोकोडाइल की तरह एक्ट किया था। नाउ स्निफल वॉज ऑल्सो प्राउड टू बी वन। अब स्निफल को भी अपने ऊपर प्राउड हो रहा था। Vocabulary: swamp, an area of ground that is very wet or covered with water and in which plants and trees grow. Sniff, to breathe in air through one's nose hard enough to make a sound. Sniveling, crying and complaining in an annoying way. Hunt, to chase and catch or kill animals. Feeler, one of the two long, thin parts of the heads of some insect like butterflies which they use to feel and touch things with. Punch, to strike with the fist. Perched, sat or rested, sobbing, crying noisily, taking sudden, sharp breaths. From afar, from far away, snapped open and shut jaws quickly to bite, gnashing his, grinding his teeth in anger, moving suddenly and quickly, menacingly, threateningly, in a dangerous manner, ran away, took to their heels, ran away. Assessment time. Let's recall A. Take the correct option. Why did Sniffles always cry? B. He did not want to be a crocodile. Rest questions खुद से कीजिएगा. B. State true or false. 1. Sniffles liked to hunt for his food. False. Rest questions खुद से कीजिएगा. C. Fill in the blanks using the words given in the box. 1. Sniffles lived in the dash on the far side of the forest. Swamp. Rest questions खुद से कीजिएगा. I hope you learned this chapter very well.
Now you have to do the revision of this chapter at your home.